शिवाल का चांद नज़र आता है हम ऐसे अजीब से माहौल में दाखिल हो जाते हैं कि चांद रात है जी शॉपिंग करने चलो चांद रात है जी हंसी खुशी में गुजारो चांद रात है घूमने फिरने में गुजारो हालांकि अगले दिन रब तला ने हमारे ऊपर बड़े इनाम करनी होती हैं इस रात हमें शुक्राने के नफल अदा करने चाहिए थे इस रात हमें रब तला का शुक्र अदा करना चाहिए था इस रात हम मसाजिद का रुख करते हैं कि सुबह हमें ईद ईदल्फ़ितर मिलने वाली है वो ईद ईदल्फ़ितर जिसमें हमें पूरे रमज़ान का अजर दिया जाएगा अब जैसे सुबह से शाम तक एक मज़दूर मज़दूरी करे आखिर पे आके ग़लती कर दे उसको मज़दूरी नहीं दी जाती मालिक उसको कुछ नहीं देता सारा दिन उसने कमाई की सारा दिन मेहनत की आखिर पे आके गलती कर जाए तो सब कुछ ख़त्म हम भी वैसे ही हैं पूरा रमज़ान मेहनत की जब बारी आई लेने की तो हम मसरूफ़ हो गए खेल कूद में तमाशे में मशगूल हो गए गली महलों में मशगूल हो गए अपने मामलों में मशगूल हो गए और रामा वाल हफ़ीज़ रमज़ानमबारक की ये बाबरकत रातें ये पता नहीं दोबारा हमें नसीब होती भी है कि नहीं इसमें हमारे नौजवान बच्चे रातों को मैच खेलते रहे ये रातें मैच खेलने के लिए नहीं थी दिन को सो सो के गुजार दिया मोबाइल चला के गुजार दिया गाने सुन के गुजार दिया ये रमज़ान इस तरह गुजारने के लिए नहीं आया था ये रमज़ान तो आया था कि हम अपने गुनाहों से माफ़ी मांग दें ये रमज़ान तो आया था कि हम अपने आप को बदलते हैं। हम वो काम छोड़ते जो हम पहले करते थे लेकिन कोई शह नहीं बदली जैसे हम रमज़ान से पहले थे दौरान रमज़ान भी हम वैसे रहे और रमज़ान के बाद भी हमारी हालत वैसी होती है कोई नहीं बदले तो फिर मुबारक में जो हमें मशक़ कराई गई मुबारक ने जो हमें सबक दिया उसको हमने याद तो नहीं किया वो तो भूल गए हम मुबारक ने हमें सबक दिया क्या मुसलमानों अपनी ज़िंदगी को रोज़े की तरह गुजारना है हर चीज़ से अपने आप को बचा के रखना झूठ से बचाना है गुनाह से बचाना है कोई गलत काम नहीं करना किसी को तकलीफ़ नहीं देनी नमाज कज़ा नहीं करनी तो ये हमें मशक करवा के जाता है मुबारक के बाद अगर हम फिर उसी अपनी पुरानी ज़िंदगी में लौट जाए तो फिर मुबारक से तो हमें कुछ न हासिल हुआ अब हम ज़रा में बैठ के अभी हमारे पास वक्त है मगरब तक का टाइम है इस दौरान हम अलहदगी में बैठ के सोचें कि यार इस मुबारक ने हमने क्या पाया और क्या खोया है? इस मुबारक में क्या हम अपने रब को राज़ी कर सकें क्या इस मुबारक में हमने अपने गुनाहों से माफी मांगी क्या इस मुबारक में हमने वो काम छोड़े जिससे अल्लाह और उसका रसूल नाराज़ हो जाता है क्या इस रमज़ान में हमने नियत की कि आज के बाद हम कभी नमाज नहीं छोड़ेंगे क्या इस रमज़ान हमने ये नियत की कि हम सुन्नत के मुताबिक अपने चेहरे के ऊपर सुन्नत रसूल सजाएंगे क्या हमने ये नियत की कि इस मुबारक में जो हमने मशक़ की है इसी तरह हम पूरा साल रहेंगे नहीं बस हमने भूखे काटी है, सुबह से शाम तक भूखे रहे, बस फिर इफ्तार कर लिया सहर कर लिया इफ्तार कर लिया ये हमारा रमज़ान गुज़रा ये रमजानुल मुबारक महीना इसलिए नहीं आया था ये रमज़ान का महीना हमारे लिए बहुत बरकतें लेकर आया था बहुत रहमतें लेकर आया था लेकिन अफसोस अफसोस कि हम इस मुबारक में रब तला को राज़ी ना कर सकें गुनाहों से माफी ना मांग सकें यह रमज़ान भी गुज़र गया